वेलकम टू लर्न विद फन। अब हम कुछ लाइंस पैरेट पे करेंगे, लाइंस ऑन पैरेट। ओके, फॉर एग्जांपल ये पैरेट है, पैरेट की पिक्चर्स हैं। ये ग्रीन कलर का होता है, ग्रीन इन कलर होता है, रेड कलर की इसकी बीक होती है। बट यू कैन फाइंड पैरेट्स इन वेरी डिफरेंट कलर्स। आप लोग फाइंड कर सकते हो पैरेट को डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में। तो अब हम अपनी लाइन स्टार्ट करते हैं। आई एम अ पैरेट, I am a parrot। सबसे पहली लाइन क्या है? I am a parrot। मैं एक पैरेट हूँ। I am a parrot। I am green in color। और मैं कौन से कलर का हूँ? ग्रीन इन कलर हूँ। I am green in color। I have a red beak। मेरी बीक कैसी है? रेड। I have a red beak। कैसी बीक है? रेड कलर की। I love to eat chilies। और मुझे चिलीज मिर्ची खाना बहुत पसंद है। I love to eat chilies। I can fly in the sky। मैं फ्लाई कर सकता हूँ स्काई में। So first one, I am a parrot। I am green in color। I have red beak। I love to eat chilies। I can fly in the sky। Thank you. If you like my channel, please subscribe and don't forget to share with your loved ones.